हर दिन एक कुत्ता स्टेशन पर आता था। उसी बेंच के पास बैठकर ट्रेन का इंतजार करता था। लोगों ने कई बार खाना दिया, प्यार से पुकारा, पर वो सिर्फ ट्रेनों को देखता रहता था। क्योंकि 1 साल पहले उसके मालिक ने कहा था, रुको दोस्त, मैं इसी ट्रेन से लौटूंगा। मालिक कभी नहीं लौटा, पर कुत्ता आज भी हर शाम उसी जगह बैठा रहता है, पूंछ हिलाते हुए, उम्मीद में। अगर इस कहानी ने आपका दिल छू लिया हो तो लाइक करो ठायर, और ऐसे ही सच्चे एहसासों वाली कहानियों के लिए सब्सक्राइब जरूर करो।